Good morning, children. Now, this is the new sound that we're going to do today. What letter is this? This is U. The sound of U is A. The sound of U is A. हिंदी में जैसे अ लिखते हैं ना, अ से अनार, अ को कैसे बोलते हैं? इसे भी वैसे ही बोलते हैं. The sound of U is A. Now, let us see the pictures. What is this? This is called urn. See here, U-R-N. A-R-N. A-R-N. Urn. A-R-N. Urn. अर्न क्या होता है? ये होता है जैसे मटका होता है ना, या फ्लावर वास होता है. मटका तो गोल होता है, बट दिस इज लॉन्ग. ये लंबा होता है. मटका जैसे गोल होता है ना, ये वैसा गोल नहीं होता, ये लंबा होता है. मिट्टी का बना हो सकता है, पत्थर से बना हो सकता है. इट कुड बी मेड ऑफ क्ले मतलब मिट्टी, और इट कुड बी मेड ऑफ वुड, इट कुड बी मेड ऑफ मेटल, इट कुड बी मेड ऑफ ग्लास. किसी भी चीज़ का ये बना हो सकता है. इसके अंदर काफ़ी कुछ रख सकते हैं. यू कैन कीप वाटर, यू कैन कीप ऑयल, यू कैन कीप एनीथिंग इन इट. इसे कहते हैं अर्न. Everyone knows what this is, isn't it? सबके पास होता है, घर में होता है ना सबके पास. Umbrella. A umbrella. A umbrella. When do you use an umbrella? Umbrella दो बार यूज़ होता है, दो चीज़ों के लिए यूज़ होता है. एक होता है when it rains, और एक और बार हम यूज़ करते हैं जब बहुत तेज़ धूप होती है, isn't it? When there is very hot sun in the sky, then we need to use the umbrella. And the other time that we use an umbrella is when it rains, isn't it? So these are the two times when we use an umbrella. अच्छा, अब ये बताओ, क्रिकेट मैच देखते हो? क्रिकेट मैच में ये होता है, ये पर्सन. क्रिकेट मैच में क्रिकेट खेलने वाले लोग तो होते ही हैं. कोई फील्डिंग करता है, कोई बैटिंग करता है, कोई बॉलिंग करता है, और ये होते हैं, ये वाले जो अंकल होते हैं ना, ये बताते हैं कि कौन आउट हुआ, कौन आउट नहीं हुआ, किसने 4 मारा, किसने 6 मारा. देखा है ना क्रिकेट मैच? इसको ये जो अंकल होते हैं ना, इनको बोलते हैं अंपायर. अ अंपायर. अ अंपायर. राइट? अ अंपायर. अंकल, हम किसी भी अंकल को अंकल बोलते हैं ना. किसी दूसरे के पापा होते हैं तो हम उनको अंकल बोलते हैं. अपने पापा को तो पापा बोलते हैं. दूसरे के पापा को क्या बोलते हैं? अंकल. अ अंकल. अ अंकल. ये हमने देखा ना. वेयर इज द डॉग? अंडर द टेबल. अंडर. अंडर हमने सीखा था ना. ऑन, अंडर. टेबल के ऊपर है तो ऑन, टेबल के नीचे है तो अंडर. वेयर इज द डॉग? द डॉग इज अंडर द टेबल, टेबल के नीचे. अंडर. व्हाट इज दिस? अप. अप. अप मतलब ऊपर. Where is she? She is sitting on top of the ladder. सीढ़ी के ऊपर है ना. Up. Up. All right. Now see the words again. Urn, umbrella, umpire, uncle, under, up. Right? Now you have to read these words and practice the sound of A.